बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ का सूरा। ये शामिल करते हैं आज की अहम खबर। खुशाब में कश्ती उल्टने से 7 बच्चे डूब गए, एक को बचा लिया गया। तर्जुमान PDMA के मुताबिक तहसील नूरपुर थल में कश्ती उल्टने का वाकया पेश आया, जिसमें 7 बच्चे पानी में डूब गए। रेस्क्यू टीमों ने फौरी तौर पर मौका पर पहुंचते हुए बच्चों की तलाश शुरू कर दी। एक बच्चे को रेस्क्यू कर लिया गया, बकिया बच्चों की तलाश जारी है। तमाम बच्चों की उम्र 14 से 16 साल के दरमियान बताई जाती है। डूबने वाले बच्चों में 2 सगे भाई भी शामिल है। इनमें समीउल्लाह, अजीजुल्लाह, आफ्ताब, वकास, असद अली और शुएब अकरम शामिल है। तमाम बच्चों का ताल्लुक नवाही गांव पहलू वेनस से है। तर्जुमान PDMA के मुताबिक DGP DMA इरफान अली काठिया का DC खुशाब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ। PDMA ने जिला इंतजामिया को ऑपरेशन तेज करने की हदायत की। DGP DMA ने कहा कि बच्चों को लाइफ जैकेट्स के बगैर कश्ती पर बैठाने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए।